अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक्निकल अरशमान यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज मैं आपको टेलीनॉर की सिम पर लगा हुआ गाने को ख़त्म करने का तरीक़ेकार बताऊंगा। दोस्तों पहले मैंने टेलीनॉर की सिम पर अपनी सिम पर गाना एक्टिवेट किया है, अब उसको मैं अनसब्सक्राइब करने का तरीक़ेकार बताऊंगा क्योंकि पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, अब वो तरीक़ेकार उन्होंने चेंज कर दिया। अब इस वीडियो में मैं नए तरीक़ेकार से आपको अनसब्सक्राइब करने का तरीक़ेकार बताऊँगा। दोस्तों प्रूफ के तौर पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखें मैंने इस गाने का कोड सेंड किया और ये वाली ट्यून मेरे नंबर पर लगी। ये यहाँ पे आपके सामने लिखा हुआ है, मौजूद सारिफ आपका मुंतखब की हुई ट्यून डिफ़ॉल्ट सेट कर दी गई है। ट्यून की तफसील है टाइटल सोने दी चूड़ी। दोस्तों ये वाला गाना मैंने अपनी सिम पर पहले एक्टिवेट किया है। अब मैं इस ट्यून को अनसब्सक्राइब करने का तरीक़ेकार बताऊंगा कि आपने किस तरह से अनसब्सक्राइब करना है। दोस्तों छोटी सी गुजारिश है, अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक लाजमी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको टेलीनॉर के रिलेटेड डेली वीडियो मिलती रहे। दोस्तों टेलीनॉर रिंग ट्यून को अनसब्सक्राइब करने के लिए आपने अपने मैसेज में चले जाना, चाहे आपके पास बटनों वाला मोबाइल है या टच मोबाइल है। आपने अपने मैसेज में चले जाना और यहाँ पर आपने एक मैसेज करना है 5232 पर आपने मैसेज करना है। जैसा कि अभी मैं आपके सामने मैसेज कर रहा हूँ, यहाँ पे आपने दोस्तों लिखना है US बड़ा U बड़ा B बड़ा। यू सब लिखना है, अन सब नहीं लिखना, यू सब लिखना है। दोस्तों यहाँ पर ख्याल करना है, आपने यू सब लिखना है, अन सब नहीं लिखना, यू सब लिखना है बस। जैसा कि मैं अभी आपके सामने सेंड करके दिखा देता हूँ। मैंने याद देखो दोस्तों यू सब लिखकर सेंड किया। उसके बाद मुझे मैसेज आ गया, मौजूद सारिफ आपको टेलीनॉर स्मार्ट ट्यून सर्विस से जल्द अनसब्सक्राइब कर दिया जाएगा। दोस्तों अब अनकरीब मुझे अनसब्सक्राइब का मैसेज आ जाएगा। दोस्तों इस तरह से आप अनसब्सक्राइब कर सकते हैं।